अस्सलाम वालेकुम। मैं अदनान खान एएसआर एमुनीशन की तरफ से आपसे मुखातिब हूँ। आज हमारे पास एक खूबसूरत और यूनिक राइफ़ल आई हुई है जिसका कैलिबर 8 mm होता है और ये चेकोस्लोवाकिया की बनाई गई है। अभी तो चेक और स्लोवेक दो अलग-अलग रियासतें बन गई हैं, मगर ये पहले जब दोनों इकट्ठी थी और इनका जो सामान था लोग उसको बहुत पसंद भी करते हैं। और ये दुनिया के बहुत से ममालिक और अफ़वाज के लिए ये चीज़ बनाई गई थी और बहुत से जंगों में यूज़ हुई है, ख़ासकर दूसरी जंग अज़ीम में। तो ये बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में हमारे पास आई हुई है और ये लाइसेंस पे भी कैरी हो सकती है। एनपीबी के लाइसेंस पे राउंड्स भी इसके सस्ते होते हैं और ये राइफ़ल भी सस्ती होती है। और ख़ासकर पबजी में ये बहुत ज़्यादा मशहूर है कार 98 के नाम से। बेसिकली तो वो जर्मन मेड होती है 8 mm, मगर ये उनकी कापी है और उनकी कॉपीराइट पे ये चीज़ जो है वो बनाई गई है। तो आइए इसकी डिटेल वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं और इसकी प्राइस जो है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। जैसा कि आप चेक कर सकते हैं, ये राइफल और यहाँ पे पे लिखा हुआ है चेकोस्लोवाकिया, जो कि उनकी अपनी ही ज़बान में होता है, तो इसलिए हम इसका सही तलफ़ुज़ नहीं पढ़ सकते। ये इसका सीरियल नंबर हो गया, ये भी ओरिजिनल सीरियल नंबर और प्रूफ टेस्ट के जो मार्क्स हैं वो भी इस पे मौजूद है। और यहाँ पे इसकी कंपनी की जो डिटेल वगैरह है वो इस पे लिखी गई है। आप सारी डिटेल जो है वो इसकी चेक कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे कंडीशन में ये राइफ़ल है। इसकी वुड बिल्कुल सलामत है, आप चेक कर सकते हैं। इसकी बैरल जो है और इसकी बैरल की कंडीशन बहुत ही ज़बरदस्त है और यानी कि आप ऐसे कह सकते हैं कि इस पे बहुत ही ज़्यादा कम राउंड फायर किए गए हैं। अंदर से ये क्रोम नहीं होती, मगर अभी भी इसकी जो बैरल है वो बिल्कुल अंदर से सलामत है और इसके ग्रूव्स वगैरह जो हैं वो भी अंदर से बिल्कुल ठीक ठाक हैं। लकड़ी जो है इसकी बिल्कुल अपने कंडीशन में है। इवन इसकी लकड़ी की रीफिनिशिंग भी नहीं हुई, या जो चमक के लिए इस पे स्प्रे वगैरह लगाई जाती है वो भी बिल्कुल इस पे नहीं लगाई गई। बकाया राइफल आप चेक कर सकते हैं, इस पे आप इसकी साइड चेक कर सकते हैं। एक से लेके ये 18-19 तक एलिवेशन इसकी एडजस्ट हो सकती है। इसके साइड की आयरन साइड इसकी होती है क्लाशनकोफ की तरह। और फ्रंट साइड भी आप चेक कर सकते हैं, इसके साथ अलहदा से क्रीमिंग राड भी लगा हुआ है, जिससे आप इस राइफल की सफाई वगैरह कर सकते हैं। बोल्ट जो होता है माउजर की जिस तरह के बोल्ट बनाती हैं बिल्कुल सेम स्पेसिफिकेशन का इसका बोल्ट है, यानी कि माउजर के साथ इसका बोल्ट वगैरह सारी इंटरचेंज है। और ये इसमें 5 शॉट की मैगज़ीन आती है और जो कि इसके अंदर ही लगी होती है। ऊपर से आपने इसको लोडिंग करनी होती है, या इसमें क्लिप की जो होती है वो आप इसे लोडिंग कर सकते हैं और एक-एक सिंगल राउंड भी आप इसमें लोड कर सकते हैं। खोलना जोड़ना जो इसका होता है, तो इसका अलहदा से एक लीवर इसके बोल्ट के साइड में दिया गया होता है, तो आप इससे आसानी से बोल्ट निकाल भी सकते हैं सफाई सुथराई के लिए और फिर इसमें लगा भी सकते हैं लीवर लीवर को सिर्फ ऊपर उठा के। एम्प्टी आपने इसकी अगर लोडिंग करनी हो तो मैगजीन का जो क्लिप होता है थोड़ा इसको नीचे करते हैं और आगे की तरफ अगर आप इसको पुश करेंगे इसके बोल्ट को, तो ये एम्प्टी लोड हो जाती है। दूसरी इसमें सेफ्टी भी आई हुई है, मैनुअल सेफ्टी होती है। आप इसको सेव भी कर सकते हैं अगर लोड कर लें, और इस तरह भी आप इसको फायर कर सकते हैं। बहुत ही स्मूथ एक्शन की ये राइफल होती है और जर्मन ने इसको बहुत से ममालिक को दिया था। बेसिकली ये जर्मन की बनाई गई राइफलें हैं, मगर बहुत से लोग इस चीज़ को यूज़ करते हैं। तो इसमें मुख्तलिफ रेंज की जो होती है, मुख्तलिफ रेंज की राइफ़लें हो सकती है, क्योंकि इसमें कुछ मॉडल छोटी राइफ़लों के होते हैं और ये जो है ये स्टैंडर्ड साइज़ की राइफ़ल है। इसकी रेंज जो होती है वो तकरीबन 400 मीटर से लेके 800 हज़ार मीटर तक, यानी 1 किलोमीटर तक की आप इससे शूटिंग कर सकते हैं। कारगर रेंज इसकी होती है। कुछ राइफ़लों पे स्कोप के लिए माउंट्स भी आते हैं और आप इस पे स्कोप भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इस पे अगर किसी ने स्कोप इंस्टॉल करनी हो तो इसमें इस 2 जगह पे इस पे मार्किंग इसके बॉडी पे सॉरी मिलिंग करनी होती है, जिससे इस पे माउंट के जो स्क्रू होते हैं वो लग सकते हैं और उसके ऊपर फिर आप स्कोप लगा सकते हैं और इस पे बहुत अच्छे तरीके से ज़ीरो भी हो सकती है। तो ये रशिया की जो मोज़न नगाट राइफ़ल है और यूएसए की M1 नगाट सॉरी M1 गरांड जो है और ब्रिटिश की 303, ये उससे
मेरे अंदाजे के मुताबिक एक बेहतर राइफ़ल है और लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। और ये कीमत जो इसकी होती है तकरीबन 1,20,000 रुपए तक की आजकल की मार्केट में इसकी प्राइस हो सकती है। और इतने अच्छे कंडीशन में ये राइफ़ल मिलना बहुत ही मुश्किल काम है। और मैं इसकी ट्रिगर जो लोग पसंद करते हैं और एक्यूरेट होती है, तो इसका ट्रिगर पुल भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आप चेक कर सकते हैं कि इसका ट्रिगर पुल किस तरह होता है। तो ये हम इसको लोड करते हैं, बहुत सिंपल ये लोड होती है और बोल्ट इसका बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता है। तो ये अभी लोड हो गई, हमारी राइफ़ल जो है वो एम्प्टी है। तो ट्रिगर पुल आप चेक करें, बहुत ही सॉफ्ट इसका ट्रिगर पुल होता है और हार्ड स्ट्राइकिंग इसका स्ट्राइक होता है हैमर का, जिसकी वजह से राउंड की मिसिंग का इशू इसमें बहुत ही कम होता है। ओके जी, आज की वीडियो में इतना ही। आइंदा किसी और टॉपिक के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।